नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल SSS एडवांस पर। आज हम इस वीडियो के माध्यम से देखेंगे कि हम अपने लैपटॉप जो कि पेवेलियन G4 से हार्ड डिस्क कैसे निकालते हैं या कैसे उसको रिप्लेस करते हैं। आप इस वीडियो के माध्यम से देखेंगे। बहुत ही आसान तरीका है, आसान ट्रिक है। सबसे पहले आप अपने लैपटॉप को लेंगे और ये ज़रूर जांच लें कि ये लैपटॉप HP पेवेलियन G4 जो कि 2015 में मुलायम सरकार द्वारा वितरित किए गए थे, इसको आप आसानी से उल्टा करके रख लेंगे। और आप देख रहे होंगे लैपटॉप को खोलने से पहले सबसे पहले हम इसकी बैटरी को रिमूव करेंगे और एक सुरक्षित जगह पर रख देंगे। आप थोड़ा सतर्क रहें, ध्यान दें कि जिस जगह आप इसको खोल रहे हैं वहाँ थोड़ा क्लीनिंग होनी चाहिए। और आप स्क्रू ड्राइवर के माध्यम से इसके 2 स्क्रू जो कि बैक साइड लगे हुए हैं, देखिए इस वीडियो में जैसे खोले जा रहे हैं उस तरीके से खोल लेंगे और बाद में इसकी प्लेट को हटाएंगे। आराम से इसमें थोड़ी सी लॉक्स होती हैं, कोई दिक्कत नहीं होगी। उसको रिमूव करने के बाद आप देख रहे होंगे कि आपको ये डाउन साइड में हार्ड डिस्क दिख रहा है। इसको रिमूव करेंगे और हार्ड डिस्क रिमूव करते ही आपको इसके मदरबोर्ड पे एक पोर्ट दिखेगा हल्का सा। आप चाहें तो हार्ड डिस्क से भी केबल निकाल सकते हैं जो मदरबोर्ड और हार्ड डिस्क को कनेक्ट किए हुए हैं, पर मेरा कहना है अगर आप मदरबोर्ड से इसकी केबल निकालते हैं तो बेहतर रहेगा। तो इसलिए आप देख रहे हैं, ये वीडियो में दिखा रहा हूँ मैं आपको। इसको रिमूव करेंगे आराम से हल्के से हाथों से और देखिए हार्ड डिस्क हमारी जो है बाहर निकल आई। आप इसी प्रकार से इसको रिप्लेस भी कर सकते हैं, दूसरा हार्ड डिस्क लगा सकते हैं और इस हार्ड डिस्क को आप सेफ जगह रख दें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। ऐसी ही वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बने रहें हमारे साथ। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो शेयर करें, कमेंट करें और लाइक करें। नमस्कार दोस्तों।